हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग। मेरा नाम अजीत है एंड आज की वीडियो में मैं आपको बोथ स्टोन 1500 की अनबॉक्सिंग और साथ ही साथ एक साउंड टेस्ट दिखाऊंगा। तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे, मेरे पास एक LG का बूम बॉक्स है जिसको मैं आउटडोर के लिए यूज़ करता हूँ, और एक बोस का स्पीकर है जिसको मैं नॉर्मल इंडोर वगैरह के लिए यूज़ करता हूँ। तो मुझे हमेशा से एक ऐसा स्पीकर की ज़रूरत थी जो इन दोनों का गैप फिल कर पाए। तो इससे पहले मैंने JBL का Flip 5 भी यूज़ किया हुआ है, जो मुझे ठीक ठाक लगा, इतना अच्छा नहीं लगा। हालांकि वो महंगा स्पीकर है, 8-8.5 हज़ार का था, पर इतनी अच्छी आवाज़ मुझे उसकी लगी नहीं। तो अगर किसी भी भाई को Flip 4 या फिर Flip 5 में कन्फ्यूजन हो रही हो तो यार Flip 4 लेना, क्योंकि Flip 4 में स्टीरियो सेटअप है जो आपको ज़्यादा रूम फिलिंग वॉइस देगा। और यार ये वीडियो मेरे लिए काफ़ी ख़ास है क्योंकि ये मेरी फर्स्ट वीडियो है। तो यार आप इसको सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, और साथ ही साथ इसको अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिएगा कि मैं ऐसी और अच्छी वीडियो लेके आता रहूँ आप लोगों के लिए, और आप लोगों का सपोर्ट मेरे पे बना रहे। सो देन स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो यार ये है बोटकास्ट स्टोन 1500 का बॉक्स। काफ़ी हैवी लग रहा है यार ये बाहर से तो, और काफ़ी बड़ा बॉक्स है इसका। तो लेट्स ओपन इट। तो यार ये इसका खुला बॉक्स, ये हटाया। ये छोटा सा बॉक्स है, इसमें कुछ पेपर वर्क वगैरह होंगे। हाँ ये रहे। साथ में ये है बेल्ट इसको कैरी वगैरह के लिए, और साथ में इसके अंदर एक केबल भी है USB वाली। और ये निकला अपना स्पीकर। और मैं आपको बता दूं यार, ये वाला जो स्पीकर है 40 वॉट्स का है, और ये स्प्लैश प्रूफ है, वाटर प्रूफ नहीं है। तो मतलब रेन वेन में चल जाएगा काम इसका। चलो फिर फाइनली इसको ओपन करते हैं। बॉस ये है बोट का 1500। यार एकदम मुझे लग रहा है JBL एक्सट्रीम जैसा, वेट में भी उतना लग रहा है JBL एक्सट्रीम जैसा था। और यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है इनका आउटपुट वगैरह, और यहाँ पे ऑक्स डालेंगे शायद से, ऑक्स वगैरह के लिए तो इसको खड़ा करना पड़ेगा। एंड काफ़ी अच्छी बिल्ड लग रही है यार मुझे इसकी। यहाँ पे USB पोर्ट है एंड इसका चार्जिंग डॉक भी इसी है, DC 5 वोल्ट। ओके, तो लग तो काफ़ी अच्छा रहा है यार, एकदम एक्सट्रीम की कॉपी लग रहा है मुझे JBL की। स्टार्ट करते हैं। Power on. You have plugged into Nirvana. Your device is ready to pair. इसको पेयर करते हैं। You're now connected to Stone 1500. तो आपको मैं सुनाता हूँ यार एक कोई NCS का सॉन्ग, कि कोई कॉपीराइट ना है इस पे। Maximum volume. ये इसकी मैक्सिमम वॉल्यूम है।
तो यार स्पीकर तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी लाउड हो जाता है और बास होती रहती है एंड तक, काफ़ी बेसी तो है ये, अच्छा लगा यार। बाकी अगर मैं कंपेयर करूँ फ्लिप 5 वगैरह से तो बहुत ही अच्छा है और इतने कम रेट में मिल गया, और ये तो कमाल की बात है। तो आप लोग भी अगर कोई सेल वेल आए तो आप ख़रीद सकते हैं, या फिर अगर आपको अभी अगर चाहिए तो आपको ये मिल रहा है अराउंड 7000 का फ्लिपकार्ट पे। यार गो फॉर इट, बहुत अच्छा स्पीकर है और एकदम मुझे तो JBL एक्सट्रीम जैसा सा लग रहा है। JBL एक्सट्रीम शायद से और लाउड होगा मे बी, क्योंकि मैंने उसको सुना है पर बहुत टाइम पहले सुना था। अभी मेरे एक फ्रेंड के पास है तो मैं कभी कंपैरिजन दिखाऊंगा। बाकी अच्छा लग रहा है यार। बाकी ये आपको अगर बोट 1400 से अगर आप कंपेयर करते हो तो उससे भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, और डिज़ाइन वाइज भी उससे बहुत बेटर है यार, क्वालिटी वाइज भी अच्छा लग रहा है। तो जिसको भी लेना हो यार बिल्कुल जाइए, ख़रीदिए, बहुत अच्छा स्पीकर है। और अगली वीडियो में अगर आप चाहते हैं कि मैं इसका कंपैरिजन करूं मेरे LG से जो बड़ा स्पीकर है और ये बोस से, तो आप अगर आपको और अच्छे से जानना है कि ये कहाँ पे स्टैंड करता है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा और लिखिएगा कमेंट सेक्शन में कि मैं इसका अगला वीडियो लेके आ पाऊँ आपके लिए। टिल देन, गुड बाय।